ये हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे एक माइनक्राफ्ट के 5th एपिसोड में। और गाइस, आपको तो सोच आएगा कि मैंने आयरन का आर्मर, आयरन का शील्ड और मैंने ये सब पांडास, पैरट्स, डॉग, शुगर केन फार्म, वीट फार्म और बहुत कुछ किया। और गोल्डन इंचेंटेड गोल्डन एप्पल, वो भी दो मैंने लिटरली बनाया था। अभी मतलब बनाया नहीं था, एन्चेंटेड गोल्डन एप्पल मिला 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 ठीक है, मिला। और इस वीडियो में हम लोग जाने वाले एक्सप्लोरेशन। मैं सोचो कि ये जो साइड है, इस साइड जाए, लाइक इस साइड जाएंगे और ना इस साइड जाएंगे। सॉरी, आपको पैर क्या दिख रहा हो। इस साइड जाएंगे, कौन से तो साइड जाएंगे। तो अभी मैं सोचो कि खाना तो है, सब कुछ है, सब आयरन का आर्मर भी है, तो देर किस बात की, लेट्स गो। कौन से साइड जाना है सोच रहा हूँ। इस साइड जाना है तो इस साइड जाते हैं, उस साइड जाना है तो उस साइड जाते हैं, इस साइड जैसे उस साइड जैसे इस साइड जैसे इस साइड जाना है। तो अभी मैं क्या करूँगा। हाँ, मैं तुम लोग को भूल ही गया बोलने का कि थोड़ा आवाज़ बढ़ा लेता हूँ बस। आवाज़ है, उठ जा सब लोग। चलो पैरेट को लेते हैं और लेट्स गो गाइस, लेट्स गो। हम लोग जाएंगे और हम लोग, यार मेरे को ना थोड़ा मैं जंगल बाहर थोड़ा ठीक नहीं लग रहा, क्योंकि मैं गया हूँ और तुम लोग को एक चीज़ भी दिखाना है, वो मैं वीडियो के एंड में दिखाऊंगा आपको। देखो कुछ तो है इधर, तो लेट्स गो। मैं क्या करूँ, क्राफ्टिंग टेबल ले लूँ? नहीं चाहिए मेरे को, आयरन का आर्मर है। तो कोई मार भी दिया, कुत्तों ने मारा, मैंने नहीं मारा। ओ भाई, बस एक ब्रेड खा लेते हैं एंड लेट्स गो गाइस। दो पिकैक्स, एक एक्स, एक शवल, लेट्स गो। अरे यार जाओ, ये रिकॉर्डिंग का बटन है किस, इधर डालेंगे, लेट्स गो। और इस साइड जाते हैं हम लोग। यार इस साइड जाए, इस साइड जाए, मेरे को तो इस साइड लग रहा है, क्योंकि मैं गया हूँ जंगल के साइड। वो जो आपको दिखाया था गड्ढा, उधर मैं गया था, तो मेरे को वापस नहीं जाना, क्योंकि मेरे को पता है कि कुछ है भी नहीं उधर। तो बेस्ट है कि हम लोग इधर रहे, इधर जाए, इधर जाए, इधर जाए। इस सी में मैं आया फिश को पकड़ने, सब फिशेस विशेस को पकड़ने के लिए। यार अभी तो रात भी होने वाली है, छोड़ो जाते हैं। मैं इस साइड पे गया, पूरा इस साइड गया, पर कुछ मिला ही नहीं यार। इस साइड में गया, कुछ मिला ही नहीं भाई। इधर आके फिश को मारा, फिर एक्सपी भी है वहाँ। फिर इधर आके मैं थोड़ा आगे आया, फिर मैं बनाया, कुछ है ही नहीं भाई इधर। मैं देखा बस एक शुगर केन। देखो ये एरो है। मैं ट्राई कर रहा था कि फिश को एरो मार सकते क्या। फिश को एरो मारने का ट्राई कर रहा था यार मैं। फिश को एरो, लेट्स गो।
देखो यार पूरा नदी नदी है यार, मेरे को जगह पसंद ही नहीं आया। मतलब ये वाला मैं एक्सप्लोर भी नहीं किया, पर वो वाला जगह थोड़ा ठीक नहीं लगा, बकवास है भाई एक नंबर। कुछ कुछ तो होना चाहिए ना कभी कभार, अब कुछ तो देना चाहिए यार। हम मेरे डॉग आ पाएंगे? एक केव मिली है, आयरन वायरन है यार। आप उनको क्या, आप उनके 5-6 स्टैक है, आप उनके 5-6 नहीं, 4-5 स्टैक है। रात भी हो गई यार। यार जंगल यार, छी भाई, जंगल जंगल में कौन रहेगा? कौन रहेगा? ओह हट यार भाई, यार नदी के पास खाना खाओ भाई साहब। गाइस मेरे पैरट को मार दिया। अरे पैरट हर टाइम मेरे साथ जाते थे यार। छी भाई भाई हट यार, ऐसा थोड़ी ना होता है यार। नहीं रहना भाई। ओह विलेज विलेज, लेट्स गो। तो मिल जाएगा ये एक्सप्लोर करने के बाद। भाई मेरे वुल्फ नहीं मरते बस बॉर्डर है भाई, अभी बस भागना है बस। कौन से तो एक घर में रहना है। वो भाई इधर ये भी है। तो भाई तुम्हारा सो के कुछ नहीं होने वाला। लेट्स गो गाइस, अभी तो बेस्ट हो गया यार। ओ भाई विलेज मिल गया। नहीं होना। ओ भाई क्या कर रहा है फार्मर? मेरे को इससे यार, ये क्या है, ये क्या है? ओ ये आर्मर देता है बस करे। ये तो नल्ला बेटा है यार विलेजर। ये क्या होता है? ओ ये वाला है। ओ क्या दे रहा है नॉकबैक। अरे वैसे भी यार क्या करूँ मैं। भाई 6 का अटैक तो है, उसमें क्या है यार। इसमें डाल मेरे को पता है इसमें बहुत सारे अच्छी चीज। भाई उर्रे डायमंड्स, वो भी 1 नहीं 3। सब ले लो भाई। ऑब्सीडियन भी 4-4। अरे भाई ये क्या था? एक्स्ट्रा चेस्ट प्लेट भी मिल गई। ठीक है एक और आर्मर और
लेट्स गो गाइस। ओ लाइब्रेरियन बुक्स कौन सा दे रहा है? ओ भाई फायर रिस्पेक्ट चाहिए मेरे को यार। 24 यार तो बोल देता ना शुगर केन लाता। शुगर केन है कितने मिलेंगे यार? 24 पेपर छोड़ो भाई। ये तो कौन है बे? कौन है? अच्छा ये तो फिर से आर्मर है। ठीक है। और ये एक बड़ा सा कैसल। अबे चेस्ट कुछ में नहीं। अबे चेस्ट ही नहीं है। कौन से घर में है? एप्पल भाई हमारे पे बहुत गोल्ड है और एप्पल भी है। एप्पल है भाई, गोल्डन एप्पल बना सकते हैं यार। बंद करो। ये क्या है? शुगर केन और मिल गया। क्या करेंगे भाई शुगर केन लेके भी? ये विलेज मौसी बन गया। मौसी बन गया। भाई घर चेस्ट का नाम है क्या इधर? हैं? ये क्या है? वाह गोल्ड नगेट। अरे रे मस्त है यार। ये विलेज बेस्ट है रे यार। मेरे को पसंद है एक्चुअली। मस्त है यार ये विलेज। क्या कर रहे तो क्या कर रहे? ब्रेड खा लिया। इधर दो कैसल है यार। ओ भाई आयरन गोलम भी है। मैं आयरन गोलम को मारना नहीं चाहता क्योंकि यार ये बचाते विलेजर्स को। और हम लोग इनको ट्रेड भी कर सकते हैं तो ठीक है। कौन सा पोशन दे रहा है भाई? ओह छोड़ो। सॉरी भाई अगर तू नल्ला बन जाए। वो नहीं बना स्ट्रॉन्ग है। ए भाई इनको नल्ला। अबे इनको कहाँ था तू? दिख जाए इसको पता है कि मैं इसको मारता हूँ। पागल है क्या तू? जरा मेरा कुत्ता भी आ गया। बाहर आएगा ना मेरा कुत्ता? आ गया। इसको मार। पहले देखा तो क्या ट्रेड कर रहा है? ओ भाई बहुत अच्छा ट्रेड कर रहा है तू। क्या पता भाई क्या कर रहे हैं? हे बेल इसको ये किससे फास्ट होता है? ये वो से फास्ट होता है। मस्त हेवल है। वेट बना देंगे यार। विलेज तो मस्त है यार। मैं सोच रहा ना विलेजर्स को ना कौन से तो दिन हमारे घर पे लाएंगे। वो लाते ना बहुत सारे लोग विलेजर्स लाते भाई ये लोग घर पे। मेरे को भी वही करेंगे हम लोग। मैं सोच रहा हूँ नेक्स्ट एपिसोड में करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में कर देंगे। अभी हम लोग चाहते हैं वापस क्योंकि अब हमारा कुछ काम नहीं है।
भाई लाइब्रेरियन तो इधर ही रहे संभाल के भाई। ओ ये दिख रहा है शार्पनेस। ओ भाई शार्पनेस 5 दे रहा है भाई। 36 भाई। ठीक भाई। अब भी हम लोग जाते वापस। वैसे रास्ता कहाँ से था? ओ भाई लावा। भाई लावा का बंद करो। क्योंकि मेरे को नहीं चाहिए भाई कि कोई विलेजर मार रहा है। कौन से साइड रास्ता बोल रहा? मैं भूल गया। इस साइड इस साइड से। बाय गाइस, सी यू गाइस। मिस मत करो यार मेरे को मिस मत करो यार। कोई बात नहीं, क्यों मिस करना यार तुम लोग को मेरे को। तुमको पता है मैं आने वाला हूँ वापस तुम लोग को लाने के लिए। और ये आयरन गोलम बेचारे को दुख ना लगे, इसलिए मैं कुछ करने नहीं वाला। आ जाओ डोंगीज। ये ओ ओ ओ भाई पिलेज टावर है। अभी रात है यार। कोऑर्डिनेट ओ भाई मैं कुछ डॉगीज को नहीं। ओ भाई मेरे सब थोड़ा है अभी। और इसका कोऑर्डिनेट याद करना है। 49775। ठीक है मैं आऊँगा भाई। मैं आऊँगा भाई। मस्त है यार। विलेज भी मिल गया। मतलब विलेज भी मिल गया। विलेज भी मिल गया। विलेजर टावर हम लोग देखेंगे भाई। अभी विलेजर टावर मिल गया है और विलेज भी मिल गया है, तो आई गेस सिर्फ रेड कर सकते हैं ना हम लोग। मतलब विलेज पे रेड नहीं करना है मेनली। मैं क्या करूँगा बोलो भाई। मैं सीधा पहले लाऊंगा विलेज, फिर विलेज से मैं लाऊंगा विलेजर। फिर विलेजर्स को ना एक मतलब उनका एक रूम बना लेता है छोटा सा, छोटा बड़ा जो भी। ठीक है रूम बनाने के बाद हम लोग ना रेड करवाएंगे। मैं आयरन गोलम सब स्पॉन कर दूँगा। ठीक है सब आयरन हम लोग गोलम्स लाएंगे। फिर हम लोग उसके बाद हम लोग रेड करेंगे। फिर उसके बाद क्या आएगा कि लाइब्रेरियन और सब आर्मर और सब वो सब ना हम लोग सस्ते में देंगे। तो सस्ता अच्छा है ना, ज़्यादा कष्ट भी नहीं करना पड़ेगा। तो आ जाओ इनको वो फार्मर आया हाँ तो आ गया हमारे घर। लेट्स गो भाई भाई। विलेजर भी टावर भी मिल गया और विलेजर टावर भी मिल गया। मतलब विलेज भी मिल गया। मैं माइनक्राफ्ट का सीरीज थोड़ा
जल्दी जल्दी डाल रहा हूँ क्योंकि मेरे को भी वीडियोस बनाना है यार गाइस। मेरे को भी वीडियोस बनाना है क्योंकि मज़ा आ रहा है यार वीडियोस बनाने में। मतलब मेरे को तो मज़ा आ रहा है बनाने में। अगर आपको मज़ा आ रहा है तो प्लीज़ मेक श्योर टू लाइक शेयर सब्सक्राइब, तीनों के तीनों बटन दबा दो। और इस वीडियो का लाइक कॉल होने वाला है इस वीडियो का लाइक कॉल होने वाला है। ओ बॉय, मेरे को कुछ नहीं चाहिए कि फटना चाहिए भाई। ठीक है। और भाई ओ मैं भूल ही गया आपको एक चीज़ दिखाने के लिए जो मैं बोला था वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा। तो दिखाने के बाद ये वीडियो मैं एंड करूँगा। युकी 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 ये वीडियो बहुत लंबा हो गया और मतलब एक्सप्लोर भी कर लिया। और अभी नेक्स्ट एपिसोड आई गेस वो रहेगा कि मैं विलेजर लाऊंगा, या वरना मेरे पे एक बिल्ड भी है जो है ना, मेरे को एक बिल्ड करना है तो वो भी करना है मेरे को। तो पहले बिल्ड करेंगे फिर ये भाई मैंने नेदर पोर्टल भी खोल लिया था और मेरे को नेदर में अभी नहीं जाना क्योंकि मैं प्रॉपरली रेडी नहीं हूँ। मेरे को लाइक जाना है नेदर, कभी तो जाएंगे भाई। बहुत ज़्यादा चीज़ें बाकी है मेरे को। वो एक बिल्ड भी करना है, फिर विलेजर्स को लाना भी है और नेदर पोर्टल भी जाना भी है। तो क्या करना है मेरे को खुद नहीं पता, पर मैं श्योर हूँ कि मैं पहले बिल्ड करूँगा, या ना सेम ही मैं बिल्ड करेंगे और फिर नेदर पोर्टल जाएंगे उसके बाद, और फिर उसके बाद हम लोग विलेजर्स को लाएंगे। बेस्ट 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 वो कहाँ पे? यहाँ पे नहीं यार, यहाँ पे पांडस पांडस तू कब रे? मेरे पे लीड है, मैं ला तो सकता हूँ। चलो फिर लाते इसको। वही मस्त है यार। कैसे करूँ अभी तेरे को लीड? नहीं कर सकते क्या? सॉरी, बैठो बैठो बैठो, अरे बैठो। मार दे यार। यार एक और पांडा है क्या? पांडे को लाने के लिए बहुत दूर आना पड़ता है, मेरे को इधर ही नहीं मिला था। छोड़ो भाई। अरे इनके इनकी वजह से यार मार दिया, मेरे कुत्ता भी मर गया। हाँ भाई, सब लोग सब एनिमल मर रहे हैं। उधर मेरा घर है, देखो उधर देखो देखो उधर। अभी बस वो मिल जाए मजा आ जाएगा। नहीं मिला, छोड़ो भाई, लक्की बकवास है। तो आज हम लोग ने बहुत सारी चीज़ें कर लिया भाई। डायमंड, पहले डायमंड रखो यार। वीडियो का आउटरो
दिखेगा। डालो भाई लैपिस लाजुली। अरे गिर गया। रेडस्टोन, कॉपर, कॉपर के नगेट, फिर भर के गोल्ड डाल देता हूँ। गोल्ड के नगेट्स, गोल्ड सबसे ज़्यादा, कॉर्ड्स, फिर कोल, फिर एमराल्ड, फिर डायमंड। तो कर दिया। और इसमें वो कैसा आ गया तो डाल देता हूँ। शॉटिंग हो रहेगा, शॉटिंग खा ले भाई। आ रहा है ठीक है। तो गाइस आज का वीडियो इधर ही ख़त्म होता है। तो आज हम लोग ने कुछ ज़्यादा एक्सप्लोरेशन कर दिया और मज़ा भी आया। वो कहाँ पे गया छोटा भाई? आज के लिए इतना ही। आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट गेमिंग व्लॉगिंग चैलेंजिंग वीडियो कौन सा भी। तब तक के लिए बाय बाय।